Hello and welcome to the 10th episode of Women of the Subcontinent. It was supposed to be a mini series, but with all of your love, it's kind of extended now. So we have a very, very special guest today. I can see a lot of my friends joining in. Hamsika, Moira Smalley, yeah. Welcome. Today is a very special episode. We have Beena Ji, Beena Javed with us. And she is an extremely wise woman and who I admire very, very much. And my pursuit of singing Punjabi music actually kind of introduced me to her because I get so involved in the kind of music that I do. I research a lot. So in my pursuit of Punjabi poetry and music, I can see it's my very good fortune that Madan Ji has joined Char Yaar, another band. All those of you who have not really heard them must check them out. So as I was saying, in my pursuit of learning Punjabi music and understanding Sufi poetry, I came across Beena Ji, who's an absolutely inspiring personality, and her thoughts and her wisdom really inspired me to kind of have, and she very kindly agreed to do this. Amazingly generous soul that she is, a singer, a Kathak dancer herself. And you know, she is an educator. She has her own school where she teaches little children Kathak and singing also. And we are going to talk with her today and hopefully listen to some music as well. I just hope she can join me. Let me just text her. So I see, yeah, Akram Biol has joined, Saurav Inma has joined. Meanwhile, I'll just call out your name so that I can acknowledge your presence also. It's very nice of all of you to, join in today. And this series has been so inspiring for me in this very, very dark times where you lack inspiration, you know, sometimes fighting with your thoughts and to see all the negative things that are happening in the world. So I felt a kind of, I would rather say, a sisterhood amongst all the fabulous artists who have been very generous in joining in. Sangani Jay, kindly don't send me a live request today because I already have a guest who I will take. We will definitely do another one with you. So I'm just wondering, how do I ask her to join in now? Beena Ji has to join in. Saurav Inma, you are talking about inspired things. Yes, I am. And we have a very inspiring personality today who's going to join us for the live. I'm just waiting for her. I hope she figures out how to join in. I'm sure she's done a couple of Instagram lives before. So she said that she would be able to do it. Meanwhile, I think I'll just... Meanwhile, I'll just sing something to you, maybe, just to entertain you guys. So, I have been practicing a bit of Khamaj. Yes, Hamsika, I'm just thinking. Let me just explain to you. Ah.
she's joined in. I'm so glad. I'm so glad she could. Just waiting for a few seconds for her to join in. Okay. Yes, Veena ji, you're live. Hi, Shamista. Hello. Eventually, I got on. I'm so glad. I'm so glad you figured it out and you could make it. मैंने सोचा कि आप शायद आपको कुछ मुश्किल हो रही होगी तो I was thinking of starting singing something for the audience abhi tak I am not familiar with these things na Instagram Zoom wagaira wagaira phir mujhe apna phone bhi jo hai wo bhi itne acche tarike se nahi istemal karna aata to for me it is a bit of a nerve wracking I know all right really but but you managed Insta me I was having one or two other sessions as well to aista aista mujhe kuch samajh aa hi gayi hai very bad yeah. Very nice you are completely tech savvy and you are doing it doing great well hamari daur ki ye cheez nahi hai but it is very convenient as well Okay, you meet people whom you would never otherwise meet and guftagu ho sakti hai to bada acha hai I learn matlab ho jayega aista aista the more you use it the more you get familiar with it ji ji bilkul and and bilkul aap to hamare daur ki bhi hain aap you are extremely relevant even today and so you will have to learn all these things now to kind of speak I know log kehte rehte hain mujhse ki aap janab aaye and do this and that to wo aista aista hi hoega because I've been very enclosed in my own place na main zyada bahar nikalti hu na kuch hota hai to it's हो जाएगा यस जी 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 अब आप बताएं कि ये कोविड के टाइम पे आप क्या कैसे कोप अप कर रहे हैं हाउ आर यू कोपिंग अप विद दिस एंटायर थिंग एंड इट्स प्रीटी अलार्मिंग द आउटसाइड वर्ल्ड इज प्रीटी अलार्मिंग हाउ आर यू कीपिंग योर आई मीन योर माइंड इन द राइट डायरेक्शन नहीं माइंड शर्मिस्ता एक्चुअली it's quite I am relaxing and I'm really enjoying myself okay kyunki before this I was very busy 5 days a week I was going out to take classes okay and schoolon mein and it became quite hectic by the time I reached home it was aadha din to guzar gaya so baki farm का देखभाल करना डेयरी वगैरह ये वगैरह तो बहुत ज्यादा यहाँ काम है तो दिस हैज गिवन मी द अपॉर्चुनिटी टू कैच अप विद माय इधर के जो काम है फार्मिंग है और अपने जो इफ आई वांट टू डू समथिंग अपने लिए तो वो बच्चे आते हैं मेरे पास अभी भी मेरे छोटे हैं तो वो आके सीखते हैं फिर वो उनको लेसन देती हूँ फिर चले जाते हैं माय ग्रैंडकिड्स एंड अदर्स हु आर लिविंग हियर इन हरसुख आप हरसुख कम्युनिटी के बारे में थोड़ा बताएं हेलो के हाउ डिड यू कम अप विद दिस होल इट्स अ वेरी नोवेल थिंग व्हिच आई हैव नॉट बीन इंट्रोड्यूस्ड टू बिफोर सो आईड लाइक टू नो हाउ डिड यू यू नो इट इज इत्तेफाक से हो जाता है शर्मिस्ता व्हेन वी डोंट डिसाइड एनीथिंग वी डोंट प्लान एनीथिंग बट समहाउ नेचर opens up place opportunities and makes you do things jo ke aapke sath aapke andar ke sath they match so ever since I was a student I always liked our balki I was very passionate about our culture and our heritage and kya hota hai hamari dharti mein kis tarah ka gana dance wagaira handicrafts building वगैरह सो दैट लेड मी डाउन दिस रोड
ऑफ डिस्कवरिंग एंड जब ये घर बनाया यहाँ तो इसमें आई ऑलवेज लाइक द पुराना आर्किटेक्चर। सो उस आर्किटेक्चर में ये घर मैंने कामिल साहब से कहा, उन्होंने बना डिजाइन किया। देन आई गॉट ऑल आवर नेट यू नो एथनिक यहाँ के जो आर्टिजन्स हैं उनका जो हैंडमेड टाइल्स एंड फ्रेस्को एंड ऑल दैट। तो आई वाज बिकॉज आई एम एन आर्टिस्ट माई सेल्फ, आई स्टडीड ग्राफिक डिजाइनिंग डिपार्टमेंट फाइन आर्ट्स में। जी सो आई थॉट इट्स सो ब्यूटिफुल दैट आवर ओन ट्रेडिशनल आर्ट्स आर सो ब्यूटिफुल हैंडीक्राफ्ट। एंड यू वुड नो ऑल ओवर दिस सब कॉन्टिनेंट यू हैव अ रिच हेरिटेज बिल्कुल ऑफ उस इलाके के जो क्राफ्ट्स हैं। So then in this house I got those things done which were here, which belong to here। और उसके बाद जब हम घर में शिफ्ट हुए, ऑल द फैमिली इज ज्वाइंट फैमिली बाय द वे, माई फोर चिल्ड्रेन एंड वी लिव टूगेदर, माई ग्रैंड किड्स एंड पहले से फार्मिंग, तो आई वॉज डूइंग इट ऑलरेडी हेयर। जी बफलोज हैं, भैंसें, गाय एंड देन ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स अमेजिंग एंड वीट एंड राइस एंड यू नो अमेजिंग सो एवरीथिंग वी आई ग्रो आई वॉज ग्रोइंग एवरीथिंग हेयर टू सॉर्ट ऑफ बी सेल्फ सस्टेनिंग। आई वॉन्टेड दिस कम्युनिटी, आवर ज्वाइंट फैमिली एंड आवर अदर पीपल हु आर लिविंग विद अस टू बी अ सेल्फ सस्टेनिंग कम्युनिटी। उससे ये हुआ कि हमारा आहिस्ता आहिस्ता बच्चे जो से हैं फार्मर्स के, फार्म हैंड्स के बच्चे, उनका सोचा कि इनको भी पढ़ाई चाहिए, इनके तो कोई स्कूल नहीं है। सो आई वॉज वेरी लकी टू गेट अ टीचर हु हैड रिटायर्ड फ्रॉम द स्कूल एंड आई आस्क्ड हर टू कम ओवर एंड शी केम ओवर। और उन्होंने ना शी स्टार्टेड, एक कमरा मैंने दे दिया अपनी लाइब्रेरी जो सी थी, कि शी स्टार्ट स्कूल। शी स्टार्टेड ऑफ विद 5 चिल्ड्रन, नाउ इट इज नियरली 200। हाँ वाह हाँ सो वो बच्चों का फिर हमने ये, बिकॉज आई यू नो एज अ चाइल्ड आई वॉज इंटरेस्टेड इन ड्राइंग एंड पेंटिंग, इन सिंगिंग एंड डांसिंग। यस ऑल द थ्री जो से आर्ट्स हैं, दे वर विद मी फॉर द होल ऑफ माई लाइफ। एंड आई थॉट इट वॉज सो एक्साइटिंग, इट वॉज सो एक्साइटिंग टू बी एबल टू लर्न ऑल दीज आर्ट्स। एंड इट इज आई एम सो लकी दैट आई गॉट ऐसे उस्ताद मुझे मिले कि ढूंढने से भी ना मिले आपको। जी बिल्कुल आई मीन बिल्कुल इट इज नॉट, इट वॉज लाइक आई एम बींग ब्लेस्ड बाय नेचर टू लर्न वॉट आई रियली वॉन्टेड टू लर्न। एंड आई हैव बीन वेरी लकी माई होल लाइफ माशाल्लाह। सो देन बच्चों के लिए स्कूल खोला जब शुरू हो गया एंड द मोर चिल्ड्रन स्टार्टेड कमिंग इन। शुरू शुरू में द नेबरिंग द पेरेंट्स ऑफ दिस चिल्ड्रन वुड कम एंड से कि सुना है आप यहाँ डांस भी सिखाते हैं और गाना भी सिखाते हैं। मैंने कहा इधर आए, अंदर आए, बिकॉज यू नो व्हाट हैपेंस इज कि ये जब गांव पिंड में अपना ये शादियां ब्याह करते हैं ना, तो ये मुजरे करवाते हैं। They call अच्छा he they call in dancing girls and they pay them to dance on their wedding ceremonies and they think it is the worst thing you can do is to dance and to sing। यहाँ है ना, यू सी आवर लोकैलिटी जो लोकल्स हैं, दे हैव गॉट अ वेरी रॉन्ग रॉन्ग हाँ उसकी दे हैव मिसअंडरस्टूड दिस थिंग। सो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा आ जाओ, आओ अंदर आओ, मेरे पास आओ बैठो। सारे बाप बैठे हुए, कोई 10-12 बाप बैठे हुए। मैंने कहा आपको किसने कहा है, अच्छा डांस हम सिखाते हैं, किसी आपने देखा है डांस? गाना हम सिखाते हैं, आपने गाना सुना है? हैव यू हर्ड व्हाट वी टीच इन सिंगिंग दैट यू आर नाउ कंप्लेनिंग अबाउट इट? तो दे केप्ट क्वाइट। आई कॉल्ड माई डॉटर्स, वी आर ए हर सखियां ग्रुप है ना, वी सिंग ऑल फोर ऑफ जी अस जी सिंग टूगेदर। सो आई कॉल्ड देम, आई सेड बच्चा लेट अस सिंग फॉर देम समथिंग। सो वी सैंग आवर हजरत वारिस शाह की जो हम्द है, वाह राइट? वाह एंड वो चुप्पी कर गए, दे केप्ट क्वाइट। व्हाट कुड दे से, व्हाट कुड दे से? भाई वी आर सिंगिंग समथिंग इन प्रेज ऑफ द लॉर्ड एंड ऑफ आवर प्रॉफिट, राइट? जी अब हाउ कैन दे कंप्लेन अबाउट दैट? अच्छा सो
दे केप्ट क्वाइट। उसके बाद डांस को खैर उस वक्त मैंने डेमोन्स्ट्रेट नहीं किया, कथक को डेमोन्स्ट्रेट नहीं किया, अगेन दे हैड वेरी बैड आइडियाज के कथक डांस ये वो वगैरह। सो देन इट इज मैंने क्या किया कि पेरेंट्स डे किया, ओपन डे, उसमें जो लड़के थे ना बड़े वाले लड़के, दे यूज टू स्टैंड विद क्रॉस आर्म्स एंड से हमने नहीं सीखना, ये लड़कियों वाला नाच है हमने नहीं सीख। मैंने कहा तुम्हें पता है ये कथक किधर से आया है और कौन करता था? मैंने कहा ये मर्द किया करते थे, दिस वॉज अ डांस फॉर द मेन एंड दे यूज टू डांस बिफोर द बैटल स्टार्टेड एंड दे यूज टू मोटिवेट द सोल्जर्स। और मैंने ऐसे करके जब बताया ना ये तलवार है और ये ढाल है, तो दे लड़कों ने कहा कि ओके वी विल स्टार्ट लर्निंग, दे वर सडनली मोटिवेटेड कि ये तो दिस इज अ वॉरियर डांस राइट। सो दे स्टार्टेड एंड दे डिड द फर्स्ट टुकड़ा, मैंने पहला टुकड़ा करवाया तो उसके अंदर मैंने कहा ये तलवार चलती है ता थे दिग दिग थे है। सो दे द बॉयज ऑल्सो लर्न, लड़कियां तो सीख ही रही थी। ओपन डे में मैंने कहा तुमने तलवारें उठा के यानी हाथों से तलवारें बनाई ना, बाजुओं से तलवारें बना के तुमने स्टेज पे एंटर करना है और तुम तलवारें उठा के जाओगे, दो तीन खड़े हो गए वहां अपनी जगह पे आके और देन यू विल से अ फ्यू फ्रेजेस ऑफ व्हाट यू आर गोइंग टू डू। सो देन दे सेड हम जिहाद अकबर करने लगे हैं। यू सी जिहाद इज थॉट टू बी अ वेरी नेगेटिव, उसको कॉनोटेशन दे दी गई है जिहाद को, विच मीन्स फाइट, बट इट इज नॉट अ फाइट विद स्वॉर्ड्स एंड पिस्टल्स एंड आर्म्स, इट इज द फाइट विद इन योर सेल्फ विद योर ईगो। जिहाद का क्या मतलब है, जिहाद अकबर का क्या मतलब है, जंग अकबर जो सी है, इट इज विद इन योर सेल्फ, वेन यू लुक एट योर सेल्फ एंड यू कम इन फ्रंट ऑफ योर ईगो यू, that is the real fight, because you have to understand what the ego is, how it is driving you, how it is the dominating authority, and how you have to rebel against the ego. Beautiful. So bachchon ne teen char jumle kahe and then they went and they did the first tukra. Udhar phir maa baap chup hi kar gaye, wo unhone kaha ab hum kya bolenge, you know, this is a fight with your own ego. It is, you know, and this is the dance which is portraying that fight, that conflict, right? So that is, I mean, yeah. So it was after that. आपको बड़ा बड़ा मतलब ये जो societal जो norms है इसके against आपको बड़ा सख्ती से, you know, you have to be very firm and kind of face all the opposing reactions that came from the society because they were not open to arts and dance and music in general. नहीं बात ये है ना शर्मिस्ता, because you see what happened is only one side of the artistic scenario was being shown them, which was the commercial side. जी समझ आई है ना, when women sing to make money, when women dance to make money, when men or whoever the artists are have become so commercial that they have lost the spirit of the arts. Ruh, hum kehte hain ruh ki ghiza musiki, musiki ruh ki ghiza, meaning you know, and jo hamara gharana hai from which I have learnt and which I was always doing, I was singing folk songs as a child, but I was always interested in the mystic poetry of our saints. They have written a lot of poetry and wo poetry mujhe bahut achhi lagti thi and I would sing that. Waise to I was training as a classical singer, but my you know, apne dil ke liye I would sing these mystical poetry pieces. So the thing is, the people have not understood music, they have not understood sur, they have not understood kathak, the movement of your body which is in praise of the divine, it is to look within yourself, is to find yourself. Kathak, what is kathak? It is your self expression. Any art is your self expression. When you sing or you dance, you are actually expressing yourself, your inner self, your higher self. Hai na ye na, माइंड से तो डांस नहीं हो सकता, माइंड से गाना नहीं हो सकता, इट हैज टू कम फ्रॉम द हार्ट, इट हैज टू कम फ्रॉम द इनर
higher self. So they have not, because they have no experience of it, they were always looking at the ब्रॉडवे एरिया जहाँ के वो विमेन एंड यू नो सिंगिंग एंड डांसिंग टू प्लीज देयर क्लाइंट्स, समझ आई है ना? सो दे वर नॉट एक्सपोज टू कि ये क्या होता है. दे ऑलवेज ओ दिस इज सो बैड, दिस इज सो बैड, राइट? सो इस वजह से व्हेन यू डोंट हैव एक्सपोजर, व्हेन पीपल कैन नॉट सी व्हाट इट इज एक्चुअली, और दे कांट एक्सपीरियंस इट, दे हैव टू सिंग. खुद भी तो गाएंगे तो पता चलेगा ना बिल्कुल whether they बिल्कुल like it. And then जी like I said, every artist is inborn, is a born artist. You can't train any person you pick up and say कि जी अब ये artist बन जाए. No, artist is somebody who it comes from the inside, from your heart. आपने दिल से आता है ये चीजों से. सही बात है इसके अंदर आप जब तक के महव नहीं होते, जब तक कि यू डोंट ड्राउन इन योर पैशन राइट ऑफ द हार्ट, तो ये आर्टिस्ट नहीं बनता. सो द आर्टिस्ट जो है वो ही हैज टू फेस अ लॉट ऑफ डिफिकल्ट टाइम्स. एटलीस्ट इन माई कंट्री, ओवर हियर इन माई सोसाइटी, माई टीचर जो है महाराज, ही सेड के ओके बीबी आई यू बिकम अ टीचर बिकॉज योर फैमिली विल नॉट लेट यू कम ऑन द स्टेज, राइट? So, even though I performed at very exclusive audiences like women's clubs and Asian study group and the council, you know, consulate and this and that, but not on a public stage, है ना? But उसके साथ ये था कि I became a teacher, not of choice, but I was dragged into teaching. अच्छा But I started enjoying it. I was हाँ the next door school said कि आ जाओ तुम अपना टैलेंट वेस्ट कर रही हो, कम एंड टीच डांस टू द किड्स. अब मैं गाऊं तो छोटे छोटे बच्चे मेरे सामने, छोटे छोटे यानी कि क्लास वन ऐसे करके ना, 6 years old, 6 7 years old. अब मैं कहूँ भाई इनको मैं क्या सिखाऊंगी, कैसे करूंगी? बट आई लर्नड ऑन द जॉब, आई लर्नड हाउ टू टीच लिटिल किड्स, एंड आई बीन टीचिंग देम फॉर द पास्ट 30 odd years. वाह सो इट इज अमेजिंग सो नाउ आई लर्न्ड हाउ टू टीच किड्स. इट इज लाइक आप सीखते हो, यू नो, विद एक्सपीरियंस यू लर्न हाउ टू डू समथिंग. सो फॉर मी आई थिंक इट वॉज अ गुड अपॉर्चुनिटी, और जो कुछ भी हुआ इट वॉज गुड कि आई वॉज पुश्ड इन टू टीचिंग जी एंड आई टॉट स्मॉल किड्स. और स्मॉल किड्स आर द मोस्ट डिफिकल्ट, बट दे आर सो स्वीट. एंड आई हैव सीन कि द स्मॉल किड्स वंस दे स्टार्ट लर्निंग एंड यू नो हाउ टू टीच देम, दे पिक अप लाइक दिस. दे आर लाइक उफ वाओ, दे आर लाइक लिटिल ब्लॉटिंग पेपर्स. और वो कितनी मजे से वो सीखते हैं और बहुत आगे चले जाते हैं. माई क्लास 1, 2 एंड 3 आई हैड अ सिलेबस फॉर देम. इन क्लास 3 दे वर परफॉर्मिंग अ तराना जी विद वन लेसन अ वीक, जस्ट ऑन वन लेसन अ वीक दे वर परफॉर्मिंग अ तराना कथक में. एंड अब इधर हसुक्का स्कूल जो हमारे बच्चों का है, हु कम फ्रॉम द नेबरिंग विलेजेस एंड दे फाइनेंशियली नॉट वेल ऑफ, बट देर इज सो मच टैलेंट. व्हेन दे कम एंड यू स्टार्ट टीचिंग देम, they're very talented. Some of them are so talented, and they would never have, कभी उन्होंने कभी ना कथक सीख, किधर से सीखना था गाना, किधर से सीखना था. फॉर देम इट वॉज आउट ऑफ रीच. जी उनके तो एक तो पेरेंट्स पेरेंट्स नहीं मानते थे. अब पेरेंट्स मानने लग गए हैं तो उनको अपॉर्चुनिटी मिल गई है. बट द थिंग इज दे विल व्हेन दे गो फर्दर ग्रो अप, आई थिंक द पेरेंट्स एंड देयर सोसाइटीज आर नॉट गोइंग टू लेट देम यू नो कम इन टू दिस फील्ड. मेरे साथ तो ये था कि आई वॉज वेरी हेड स्ट्रॉन्ग, आई वॉज वेरी स्टबन, आई वॉज अ रेबल, आई वॉज अ नॉन कॉन्फॉर्मिस्ट. तो आई डिड नॉट केयर वॉट पीपल यूज टू से अबाउट मी, बट वर यू आई डिड एनकरेज नॉट टू केयर. लर्न व्हेन यू आर अ चाइल्ड, यू आर एनकरेज टू लर्न, माहौल कैसा बट था यू आपके सी घर में? माई देखो ना, माई फादर एंड मदर बोथ वर वेरी आर्टिस्टिक. माई मदर वॉज अ पेंटर, सेल्फ टॉट पेंटर, एंड शी यूज टू सिंग ब्यूटिफुली, खुद राव. एंड माई फादर वॉज अ वंडरफुल सिंगर एंड ऑल्सो सेल्फ टॉट.
ओके बट ही लर्न फ्रॉम अ मास्टर, ही ब्रॉट इन अ मास्टर, ही लर्न द हारमोनियम एंड ही यूज टू सिंग. एंड वेन वी वर ग्रोइंग अप ही वुड सिंग हिमसेल्फ, माई मदर वॉज सिंगिंग ऑल्सो. घर में काम करते करते वो गा रही होती थी एंड फादर जो से वो बैठ के तो वो गाते थे. तो वी द फर्स्ट सॉन्ग्स वी लर्न्ड वर फ्रॉम माई मदर एंड फादर. तो हमने उनको सुन सुन के हमने सीखा. अच्छा घर में उन्होंने क्या करना कि अब्बा को तो इतना शौक था म्यूजिक का कि उन्होंने उस्ताद बड़े यानी कि उस बिस्मिल्ला खान का वो लगाई होनी शहनाई, उस्ताद बड़े गुलाम अली खान का, फिर उस साथ चेकोस्की और बिठोवन और बाख वो भी लगा होना. तो अच्छा वेस्टर्न वाह क्लास, हाँ वेस्टर्न क्लासिकल भी चल रहा होता था, अपना देसी भी चल रहा होता था एंड हमारे कानों में पड़ता रहता था. सही बात है सो सही दैट बात वे व्हाट आई रियली वुड एनकरेज इज दैट स्मॉल चिल्ड्रन शुड बी घर में श्योर म्यूजिक लगा, जी बिल्कुल बिल्कुल म्यूजिक लगा हर वक्त हाँ बच्चे के कान में पड़ता रहे एंड द बच्चा जो है वो देखते देखते वो जो है वो तैयार हो जाता है जी जी उसे बिल्कुल यू नो यू डोंट. तो ये व्हाट वी रियली नीड इज एक्सपोजर टू दीज आर्ट्स, यू नो, सिंगिंग सिंगिंग है या एब्सोल्युटली डांसिंग है. माय मदर वाज अ वेरी अ फैन ऑफ क्लासिकल डांसिंग. आई रिमेम्बर आई वाज 8 9 years ओल्ड एंड शी ड्रैग्ड मी टू द ओपन थिएटर हियर. और पाकिस्तान म्यूजिक कॉन्फ्रेंस हो रही थी एंड एंड अपना जो सा है, हाय हाय दिमाग मेरा खराब, ये इंडिया से जो से हैं अपने बनारस के, ओहो बिरजू महाराज गोपी कृष्ण, नहीं बिरजू नो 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 महाराज नो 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 गोपी गोपी किशन गोपी कृष्ण आए, हाँ उन्होंने कथक किया, उन्होंने स्टोरी बताई बनाई ऑफ कृष्णा प्लेइंग विद द बॉल एंड द बॉल फॉल्स इनटू द वाटर. आई स्टिल रिमेम्बर इट टू दिस डे द वे हाँ ही द वे ही डांस्ड दिस स्टोरी. माई गॉड एज ए चाइल्ड माई मदर वॉज शेकिंग मी अप, इंस्पायर्ड उठ जाओ यू उठ जाओ अब. इट इज आज भी अगर तुम उसे पूछो ना, मैं अभी अपने बच्चों को दिखाऊं ना वो स्टोरी करके मैं वो दिखाती हूँ जिस तरह गोपी कृष्णा ने किया. वाह इट वॉज फॉर अ चाइल्ड इट इज सो मोटिवेटिंग एंड इंस्पायरिंग टू सी अ स्टोरी जी एंड जी टू बिल्कुल अंडरस्टैंड कि मूवमेंट्स क्या कह रही हैं. ऑल हिज मूवमेंट्स आई कुड अंडरस्टैंड कि क्या हुआ है. वो नाग आया है, नाग भी मैंने समझ लिया कि सांप आया, सांप ने डसा है, तलवार निकली है, तलवार से कैसे सांप को मारा है, फिर गेंद लेके वो बाहर निकले और गेंद से कैसे खेले, कमाल हो गई. इट वॉज सो वंडरफुल. एंड देन उसके बाद खैर महाराज भी हमें करवाते थे थाल के ऊपर चढ़ के ना, थाल के जी ऊपर वो जो करते हैं सो वो भी हमें करवाते थे. एंड यहाँ चूंकि स्टोरीज हमारी काम थी, मगर मैंने स्टोरीज की नहीं है बाद में, कोरियोग्राफ आई हैव कोरियोग्राफ्ड स्टोरीज एंड डन देम इन कथक. बट कंटेम्पररी और यू कुड से व्हाट आई वांटेड टू टेल एज माय स्टोरी वो मैं कर करती थी ना, बिकॉज जी देन आर्ट बिकम्स इंडिविजुअल, योर पर्सनल थिंग, इट इज योर लैंग्वेज, इट इज द लैंग्वेज इन यू सेंड अ मैसेज टू द ऑडियंस, राइट. एंड जो मेरे दिल में एक चीज आती थी ना कि दिस इज वॉट आई वॉन्ट टू टेल द ऑडियंस, वो मैं डांस के जरिए कहानी के जरिए वो मैं उसको करती थी. फिर तो दैट वॉज सो, इट वॉज सो एक्साइटिंग कि यू कैन सेंड अ मैसेज अक्रॉस थ्रू स्टोरीज. एंड आई थिंक गोपी कृष्णा वॉज द फर्स्ट वन हु इट वॉज बिकॉज इट स्टेड इन माई इंस्पायर्ड माइंड. हुए जी या कि आप यू इट इज योर बट इट इज योर वॉइस, इट इज योर लैंग्वेज, द अच्छा आप बता रहे थे कि मूवमेंट. कथक आप बता रहे थे कि कथक वाज द डांस ऑफ वॉरियर्स के बैटल हाँ ग्राउंड राजस्थान डांस में वो उसके बारे में थोड़ा बताएं ना भाई, राजस्थान में यू नो यू सी राजस्थान का जो जयपुर घराना है इट इज वेरी वॉरलाइक. उसके अगर आपने मूवमेंट्स देखे होंगे दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग, द आर्म्स एंड द हर चीज. एंड जी इट वाज द डांस व्हिच वाज डन बाय मेन हु स्टूड फ्रंट. जब जंग होने लगती थी दे वुड स्टैंड एंड डू द कथक वॉरियर डांस टू मोटिवेट द सोल्जर्स. वो बाद में नवाब वाजिद ऑफ अवध केम एंड ही वाज इंटरेस्टेड इन ठुमरीज. अच्छा हाँ, नवाब वाजिद जो थे ही वॉज वेरी आर्टिस्टिक, ही वॉज ओके वेरी आर्टिस्टिक, ही लव्ड सिंगिंग ठुमरीज.
एंड ही लर्न डांसिंग एज वेल, ओके नवाब वाजिद ना, ही कॉल्ड इन बिंदादिन महाराज एंड कालका प्रसाद द लखनऊ घराने के जो बानी फाउंडर्स जी हैं। जी सो जी जी एक्चुअली लखनऊ घराने का जो कथक है, इट वॉज फाउंडेड इन वाजिद अलीज कोर्ट अच्छा ऑफ अवध, राइट? जी एंड बिकॉज वाजिद हिमसेल्फ वॉज एन आर्टिस्ट एंड ही यूज टू सिंग ठुमरीज, तो क्या हुआ कि ठुमरी जो सी है, इट इज अ वेरी सॉफ्ट एंड जेंटल वे ऑफ सिंगिंग, राइट? इट कंटेन्स इट्स प्योर लव। ठुमरी क्या है? इट्स लव। वैसे तो ऑल रागाज आर लव, ऑल रागाज, ऑल म्यूजिक इज लव, मगर ठुमरी इज लाइक एन चोर, इज एन एक्सट्रैक्शन जी ऑफ ऑफ दैट। ड्रामा भी चल, स्टोरी भी चल रही है, स्टोरी एब्सोल्युटली लाइन भी है, सही बात है लव। तो सो नवाब वाजिद यूज्ड टू डांस ऑन द ठुमरी। बिंदा दिन जो से थे, ही वॉज द डांसर। कालका प्रसाद हिज ब्रदर वॉज द पखावज प्लेयर, हु वुड हाँ प्ले द प्रकशन, जी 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 राइट? जी उसके ऊपर नवाब वाजिद के कोर्ट में ये क्रिएटिव काम शुरू हो गया ठुमरी के ऊपर। दिस वॉज द बेस ऑफ लखनऊ घराना। अच्छा महाराज वॉज फ्रॉम लखनऊ घराना, महाराज स्टाइल वॉज लखनऊ घराना, जी जी महाराज वॉज अच्छन महाराज स्टूडेंट, अच्छन ओके वॉज द सन ऑफ बिंदादिन। अच्छा वाह और अच्छन के जो बेटे हैं वो बिरजू महाराज, अच्छा जी। इफ आई एम गेटिंग इट राइट। ओके नहीं, वो फैमिली, वो लाइन चल रही है ना। सो महाराज यूज टू टेल मी, जब इधर पाकिस्तान आ गए, कराची से लाहौर आए, तो आई गॉट द अपॉर्चुनिटी टू मीट हिम। आई वॉज सो फैसिनेटेड, ही टुक माई ऑडिशन, आई सेड ओके यू स्टार्ट लर्निंग। हाँ, अच्छा ही टुक योर सो ऑडिशन हाँ, बड़ा खड़े खड़े सामने खड़े होके, हम दो गई हुई थी कजन एंड माई सेल्फ, उन्होंने कहा अच्छा ये देखें, चक्कर करके मुझे दिखाएं ना आप, जरा ये हाथ यूं करें और ये पैर। तो आई आई मैनेज टू डू इट ना, ही जस्ट जस्ट चेकिंग वेदर आई हैव कोऑर्डिनेशन और नॉट। जी। सो ही सॉ दैट मैंने कर लिया, सेड ओके ओके गुड, राइट? सो एंड देन आई वॉज विद हिम एंड इन 1 month ही टॉट मी सो मच, आई कॉन्ट टेल यू। फिर उन्होंने कैसेट मुझे बना दिया। आई वॉज गोइंग टू अमेरिका विद माई हस्बैंड, शादी हो गई ना, आई वॉज फर्स्ट आई स्टार्टेड लर्निंग डांस, फिर मेरी शादी साथ ही हो गई, एंड देन ही गेव मी अ कैसेट एंड ही सेड कीप प्रैक्टिसिंग दिस। सो आई वेंट टू अमेरिका, आई वॉज प्रैक्टिसिंग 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 फॉर 1 year। आई इवन डिड वन और टू कपल शोज ओवर देयर। हर अच्छा अमेरिकन कहता था अपना डांस, हाँ, 1 महीने में इतना सिखा दिया महाराज ने कि सोचो। हालांकि आता जाता कुछ नहीं था, मगर म्यूजिक वाल गा देती थी, एंड आई यूज टू बड़ा शौक पूरा कर लेना। तो देन एंड द अमेरिकन्स वर वेरी एनकरेजिंग, ओ ये बहुत अच्छा, दिस एंड दैट, राइट? तो वापस आई तो महाराज की क्लास कहाँ की कहाँ पहुंच गई हुई थी। दे हैड प्रोग्रेस्ड इन 1 year, दे हैड लर्न सो मच। आई वॉज आए मैं क्या करूंगी, कैसे होगा? मगर देन ही स्टार्टेड मी ना ऑन दिस न्यू थिंग ना। अब मैं देख देख के दूसरे स्टूडेंट्स को, मैं देख देख के अच्छा इन्होंने ये सीखा है, ये सीखा है, ये सीखा है, एंड आई वुड गो होम, आई वुड प्रैक्टिस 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 प्रैक्टिस, आई वुड एंड आई कॉट अप विद द रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स विद इन अ शॉर्ट वाइल, बिकॉज आई वॉज सो फनेटिक अबाउट इट ना, हर वक्त करना। हाँ, तो सो दैट वॉज दैट, एंड देन आई वॉज विद हिम, ही मेड मी हिज असिस्टेंट, आई वॉज टीचिंग हिज क्लास फॉर हिम बिकॉज ही हार्डली यूज टू गेट अप, बट हम साथ साथ यू नो, जी एंड बस ये हुआ। फिर उसके बाद मुझे बच्चे जो से मेरे, दे वर ग्रोइंग अप एंड दे वर ऑल्सो सी मी डूइंग दिस एंड दिस एंड दैट। और उसके बाद मुझे क्या हुआ कि गाना तो शुरू से ही शौक था ना। महाराज से मैंने कहा, महाराज आई वांट टू लर्न सिंगिंग एज वेल। अच्छा उन्होंने कथक हैरान डांस होकर, सीखने के बाद, कथक सीखने के बाद आपको लगा कि आपको गाना सीखना चाहिए ऐसा? नहीं, कथक अभी मैं सीख रही थी, अच्छा जी साथ वाले क्लासरूम से मुझे आवाजें आती थी गाने की। अब मैं कहती थी, अच्छा हाय महाराज मैंने भी सीखना है, गाना भी सीखना है। कहते थे, बीबी ये क्लासिकल आर्ट है, यहाँ कोई आर्ट नहीं है। एक भी आप क्लासिकल आर्ट जिंदगी में सीख लें तो बड़ा है, आप कहती हैं दूसरा भी आपने शुरू करना है अब।
मगर आई वॉज सो फॉन्ड ऑफ सिंगिंग एज वेल ना। एंड फिर क्या हुआ, मैं चोरी छुपे घर जाके ना किसी के को बुला लेती थी, उसके साथ गाना जो है ना करने लग जाती थी। अब मैं महाराज को नहीं बताया तो अच्छा क्या हुआ फिर महाराज को खैर नहीं, फिर यह हुआ कि डांस में तो मैंने कुताई नहीं ना की, मैं तो डांस कर ही रही थी वगैरह। एंड जी देन गाना करते करते मैंने एक उस्ताद मुझे मिले बड़े अच्छे शुरू शुरू वाले, तो उन्होंने मुझे सारी टेक्निकल जो डिटेल्स ऑफ क्लासिकल है ना वो सिखाई और रागों की शक्लें भी सिखाई। जी एंड आई वॉज विद हिम फॉर 6 years एंड अच्छा आई सेड आई एम नॉट सेटिस्फाइड, आई डोंट नो, मैं अपनी रिकॉर्डिंग सुनती हूँ ठीक है, मैं सुर में होंगी बट आई डोंट नो, आई डोंट लाइक व्हाट आई एम हियरिंग। सो मैं आई वॉज वेरी डिससेटिस्फाइड। एंड एक दिन आई वेंट एंड आई मेट, एक हो रहा था अ लेक्चर डेमो ऑन ग्राम श्रुति मूर्छना अच्छा इन आवर ऑडिटोरियम, यस। सो आई वेंट देयर विद माई टीचर एंड उधर आई हर्ड मिर्जा साहब, एंड मिर्जा साहब एंड यू नो एल्डरली मैन विद व्हाइट हेयर एंड ही हारमोनियम पे उन्होंने सा पा दबा के ना सा पा दबा के सेड मैं आपको बताता हूँ कि ये सुर जो सा है, लाग क्या होती है, श्रुति क्या होती है, मूर्छनाएं क्या होती हैं। एंड ही स्टार्टेड सिंगिंग गॉड सा रंग। अच्छा उन्होंने जब आवाज लगाई, उन्होंने आवाज लगाई ना, तो आई कैन टेल यू शर्मिस्ता, आई वॉज लाइक बी डेजल्ड, आई वॉज लाइक कि अभी मैं यहाँ गिर जाऊंगी, कि ये आवाज जो मैं सुन रही हूँ ये मुझे लगता है 500 साल पहले मैं चलेगी। आई हैव वाह गॉन बैक इन हिस्ट्री 500 years। वाह आराम से वो सुर लगा के कह रहे हैं, सही है मैं दीरे चे सही यो मैं दीरे रे चे जय नी सही यो मैं दे रे। मैं कहूँ भाई ये क्या कर रहे हैं, ओ माय गॉड दिस, मैं उसके आई कितने वेंट अच्छे अप टू सुर हिम लग रहे इमीडिएटली आपके, आफ्टर। कितने अच्छे मैं सुर कहा लग रहे आ हैं मैं आपके। जाऊं पीछे, मैं जाके मिर्जा साहब से मिली, मैंने कहा मिर्जा साहब मैं भी तालिब इल्म हूँ मौसीकी की, तो मुझे आपसे सीखना है। मेरा पहला उस्ताद साहब खड़ा हुआ था, मैंने कहा मैंने आपसे सीखना है मिर्जा साहब। मिर्जा साहब ने कहा मुस्कुराते हुए कि मैं इधर ही रहता हूँ समनाबाद में, आप आ जाइए आ जाना। नाउ व्हाट हैपेंड वाज दैट माय प्रीवियस टीचर ही सॉ दैट आई वॉज टोटली एनैमर्ड ऑफ मिर्जा साहब सिंगिंग एंड ही सॉ दैट आई वॉज स्लिपिंग आउट ऑफ हिज, सो ही सेड जी ही वी वेंट होम एंड ही डिड हिज के नहीं आज ये राग सीख लें। अच्छा एक हफ्ते, हर हफ्ते ही वॉज गिविंग मी अ न्यू बंदेश एंड ही केप्ट मी ऑक्यूपाइड एंड यू नो ही ट्राई टू यू नो जैसा नहीं होता कि यू डिस्ट्रैक्ट एंड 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 इट 2 साल गुजर गए शर्मिस्ता, 2 साल गुजर गए एंड आई वॉज नो वेयर नियर मिर्जा साहब एंड आई वॉज लर्निंग द सेम ओल्ड थिंग्स, मतलब नॉट ओल्ड थिंग्स न्यू थिंग्स बट इन द सेम ओल्ड फैशन लाइक आई वॉज बिफोर, नॉट सेटिस्फाइड। तो एक दिन देखो कुदरत का क्या निजाम है, इट इज परफेक्ट, उसी टीचर के मुंह से उन्होंने, उस टीचर ने मेरे मुंह कहा आपने मिर्जा साहब के पास जाना है, मैं कहा हाँ यस यस यस, ही सेड ये फोन नंबर है कॉल हिम आप। सो आई कॉल्ड अप मिर्जा साहब, आई सेड मिर्जा साहब वी वॉन्ट टू कम टू यू, ही सेड कम कम। मैं हम पहुंच गए उनके घर पहुंच गए एंड मेरे प्रीवियस टीचर सेड नाउ यू सिंग भीम प्लासी फॉर हिम, ही टॉट मी भीम प्लासी
And he said, "You sing for Mirza Saab what I have taught you." So I sang Bhim Palasi. तो मिर्जा साहब सो स्वीट कहते हैं हाँ हाँ आवाज तो गाने वाली है, है? मुस्कुराते हुए आवाज तो गाने वाली है, देखे ना ये भीम प्लासी में ये सुर कैसे लगते हैं। एंड ही स्टार्टेड डेमोंस्ट्रेटिंग भीम प्लासी, एवरीथिंग वाज गोइंग फ्रॉम ऑन टॉप ऑफ माय हेड। मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रही थी कि व्हाट इज ही सेइंग, गंधार कैसे लगता है, रिखब कैसे लगता है, मध्यम कैसे लगनाना है, क्या करना है। आई डिड नॉट नो एनीथिंग अबाउट दैट, राइट? बिकॉज हम तो लकीर के फकीर नहीं होता जिस तरह के हारमोनियम के ऊपर चढ़े तो हारमोनियम के ऊपर जनाब आपने वो उस्ताद ने कह दिया ये सुर लगाने चला दो। अच्छा वो जनाब आई गई हो गई, मैंने कहा मिर्जा साहब प्लीज आई वॉन्ट टू लर्न फ्रॉम यू। कहते हैं बस मिठाई का डिब्बा रख दे। मैंने कहा ठीक है बस। मैं अपने घर ले गई मिर्जा साहब को, मिठाई का डिब्बा सामने रखा एंड आई ही स्टार्टेड माई लेसन। द फर्स्ट लेसन He said, "You're only going to. First of all, you have to wrap up all your diaries. You have to forget whatever you have learnt up till now." I said, "Theek hai, bilkul theek hai." I closed all my diaries, all my books, all my singing books. I put them to the side, and my mind went blank. I forgot everything. उसके बाद he started me. He said, "आपने कौन सा राग आपको पसंद है?" मैंने कहा, "बिहाग पसंद है मुझे." बड़े मुस्कुरा के कहते हैं बड़ा विकर राग चुना, बड़ा मुश्किल राग चुना। मुझे क्या पता था मुश्किल और आसान का, मुझे तो कुछ पता ही नहीं था। मैं हम तो हारमोनियम के साथ गा रहे थे बिहाग जनाब। तो वो जनाब उन्होंने शुरू किया और उन्होंने कहा जी ये देखें बिहाग का सुर ये जा रहा है कैसे किया है इन्होंने, किया क्या है, ये कौन सा सुर लगाए हैं इन्होंने, सुर कौन से लगाए हैं? क्योंकि वो तो तंबूरे के साथ वो जिस था ना सापा रख के तो वो अपना आवाज ही कर रहे हैं सब कुछ। मैं कह या अल्लाह ये कौन से सुर हैं, ये किधर से पकड़ा इन्होंने, किधर गए हैं? या हमें तो आदत थी हारमोनियम के साथ सा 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 गा रे सा सा गा मा गा पा मा गा मा गा रे, ये ऐसा तो हमें सिखाया हुआ था पहले वाले ने कि वो हारमोनियम के साथ रख रहे। मिर्जा साहब का जो गाना है वो तो है मींड का गाना, सारा मींड का गाना है ना। मेड का मतलब है स्लाइडिंग, स्लाइडिंग सुर। हाय रे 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 ने ने ने, यानी कि इसमें कोई सी सुर पे रुके नहीं है ना उसे ठक करके बजाया है। इट इज ऑल स्लाइडिंग ऑफ द हैं ध्रुपद अंग, ध्रुपद का जो अंग है वो काफी है गायकी में। हाँ हाँ है ना। कौन सी शर्मिता तुम्हारी आवाज क्यों नहीं मुझे सही तरीके से आ रही? मैं कह रही हूँ कि ध्रुपद आवाज जो है ध्रुपद अंग, ध्रुपद नहीं बेटा शर्मिस्ता, ध्रुपद भी है, ध्रुपद है, मगर ध्रुपद जो है ना उसका अंग क्या है वो और चीज है। ये ख्याल गायकी में जब हम शुरू करते हैं ना, दिस इज ख्याल गायकी। ध्रुप असल में हमारे घराने का शुरू तो ध्रुपद है ना, पुराना तो ध्रुपद है, सही बात है, ध्रुपद है पुराना। उसके बाद कलबाना, हजरत अमीर खुसरो का जो कॉल है कलबाना है ना, उसमें से ख्याल गायकी आई। कलबाना का मतलब है दिल, योर हार्ट। नाउ इट इज ध्रुपद, ध्रुपद वॉज अबाउट प्रेज ऑफ द डाइटीज एंड द डिवाइन। जो ध्रुपद है ना इट वॉज ऑल इन प्रेज ऑफ द डिवाइन एंड ऑफ द गॉड्स एंड गॉडेसेस, ठीक है ना। बट ख्याल मीन्स
दैट यू आर एक्सप्रेसिंग योर हार्ट, योर एक्स योर सेल्फ, योर सिंगिंग फ्रॉम, ये ख्याल गायकी का जो मजमून है ना, द पोइट्री और द टू थ्री लाइनर्स ऑफ ख्याल गायकी आर अबाउट योर ऑफ एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल, लेट मी हाँ शो यू वन एग्जाम्पल ऑफ ख्याल विच जी माई उस्ताद गेव मी. जी इट इज हम आए ने साइन ने तेरे होल्ड इट भाग बैठा है ने दिस इज बिहार अगेन. हाँ एंड दिस वे यू आर गोइंग टू एक्सप्रेस योर हार्ट. आपका जी बालम है, सालोना है, आप उस बालम को कैसे देख रहे हो? आप अपनी सहेलियों से कह रहे हो, देखो मेरा बालम कितना सालोना है. जी एंड यू हैव दैट इन योर हार्ट, व्हाट यू आर फीलिंग फॉर योर बालम, दैट हैज टू कम आउट. इट इज नॉट लाइक हियर वी आर डोंट गोइंग हे रे रे नए रे रे नए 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 रे रे नए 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 नए. दिस इज द ध्रुपद अंग, समझ जी आइए, दिस जी इज सही द बात ध्रुपद अंग. हाय री रे नै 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 री रे नै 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 री रे नै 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 री रे नै नै नो री रे नै नै नै. दिस इज द ध्रुपद अंग. द ख्याल जो सा हैज टू बी समथिंग डिफरेंट, इट इज वेरी डिफरेंट. आजकल ख्याल गायकी गारी जा रही है ध्रुपद टाइप से. ध्रुपद नहीं छोड़ा ख्याल गायकों ने, उन्होंने ये ले लिया. अब इसको कहेंगे, इसको करेंगे हाय सा हाय साय लो ना सा लो ना रे बाय बाल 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 सालो ना रे रे बाल. दिस इज व्हाट इज हैपनिंग टू ख्याल. दिस इज नॉट ख्याल, दिस इज एन एक्सरसाइज. दिस डज नॉट कंटेन ख्याल.
ख्याल सेज भाई मेरा बालम मेरा बिलवेड जी माई बिलवेड, हाउ डू आई अप्रोच माई बिलवेड, आई हैव टू कम फ्रॉम द हार्ट ना, आई हैव मन की आवाज निकलनी है ना, सही बात तो जब तक कि मन की आवाज नहीं निकलेगी वो ख्याल नहीं बनेगा. एंड द सेकेंडली द जो पोएट्री है इट हैज टू रिप्रेजेंट दैट इमोशन, इट हैज टू गिव यू द लैटिट्यूड एंड द फ्लेक्सिबिलिटी टू बी एबल टू एक्सप्रेस योर सेल्फ. जी समझ आई ना? बिल्कुल ये बिल्कुल सालोना रे मोरा बालम इज वन सेंटेंस इन विच यू कैन स्पेंड 1 आवर एक्सप्रेसिंग योर सेल्फ अबाउट योर बिलवेड. जी अब इस बिलवेड का मैं ये नहीं कह रही कि ये बिलवेड जो सा है ये दुनियावी कोई बंदा है. द बिलवेड कैन बी विद इन योर सेल्फ, कैन बी योर हायेस्ट सेल्फ, इट कैन बी द डिवाइन, बट यू आर एक्सप्रेसिंग योर लव फॉर दैट डिवाइन और दैट बिलवेड. इट इज अप टू यू, आपका बिलवेड कौन है? इट कैन बी जस्ट बी योर स्पाउस, इट कैन बी योर बॉयफ्रेंड, इट कैन हूएवर, इट्स ऑल राइट, देर इज नो जजमेंट ओवर देयर, बिकॉज लव इज लव रिगार्डलेस ऑफ हु इट इज फॉर, है ना? बात तो यही है ना, लव इज लव वेदर इट इज फॉर अ पर्सन, फॉर अ बेबी और फॉर द डिवाइन, इट इज द वन इमोशन. तो वो जो सा है बिना जी दैट इज ऑल्सो द सूफी फिलोसफी राइट, सूफी पोइट्स जो हाँ हाँ वो यही फिलोसफी है कि यही है ना, यू लव इज द ओनली पावर विच कैन ट्रांसफॉर्म. सूफी हजरात हमारे जो से हैं दे वर्स लव, आवर प्रॉफिट वॉज लव, इट वॉज जस्ट लव. जिस तरह के आई एम श्योर वो देयर यू हैव कृष्णा हु वॉज लव राइट, यू हैव ऑल दीज सेजेस एंड दीज प्रॉफिट्स हु वर लव. तो ये लव जो सा है दैट इज द बेसिक emotion which comes from the heart and that has to be expressed, that has to be expressed. But I'm not criticizing Dhrupad singing. Dekho ek Dhrupad mere ustad ne mujhe sikhaya, so beautiful Dhrupad, magar ye main apne khayal jo apna gayaki ang hai usi mein sunaungi, because when we sing Dhrupad we use the same gayaki ang as we already have. ठीक है, अब ये मो मु मो मु से घूम गए टे की ओ टे खो टे ने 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 के रे पाट आड़ियो जय ने बिन आए कैसे मानो मु से मेरे बो पाले लाले मेले हो पी यारे लाले ये ब्रेजे
देन ऑफ कोर्स यू गो इन टू द वट एवर वट एवर बट इवन ये जो ध्रुपद है ना दिस इसमें देर इज दिस फीलिंग ऑफ होपलेसनेस ऑफ प्रेयर ऑफ आस्किंग प्ली इट्स अ प्ली ठीक है कि मेरी बात मानो मेरी बात मानो इस जगत में दुहाई मची हुई है अब तुम आ जाओ घूंघट के पीछे ना छुपो अब तुम आ जाओ तो दिस अगेन इट इज अ ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल पोएट्री ध्रुपद की है बट व्हेन माय टीचर गेव इट टू मी उन्होंने कहा ऑफ कोर्स वी सिंग इट इन दिस वे समवन एल्स माइट सिंग इट इन अ डिफरेंट वे बट जब तक कि आप उसकी एक्सप्रेशन नहीं निकालते ना यू हैव टू एक्सप्रेस इट एंड यू हैव टू ब्रिंग इट आउट फ्रॉम योर हार्ट जी इट इज नॉट के आप बस आप बैठे हुए हाथ छोड़ के आप कह रहे हो कि बस ठीक है या यू नो इट्स नॉट दैट समझ आई ना सो एवरी आई एम नॉट सेइंग एवरी घराना हैज गॉट इट्स ओन गायकी इट्स ओन इल्म इट्स ओन नॉलेज एंड एवरीवन एवरी आर्टिस्ट हु इज अ ट्रू आर्टिस्ट इज अ ट्रू आर्टिस्ट उसके दिल से निकलती है उसकी आवाज निकलती है उसका जो सा गायकी है वो उसमें से नजर आता है कि दैट पर्सन इज इमर्स्ड इन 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 द सुर एंड इन द हार्ट तो वो इट्स एवरी वन हैज गॉट देयर यू नो वेरी नाइस पीसेस है ना जी. बीना जी ये जो सेशन है ये 2 मिनट में ये खत्म हो जाएगा क्योंकि वो टाइम लिमिट अच्छा. है इंस्टा का तो मैं अच्छा, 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 ओके. ये वीडियो बीना जी मैं सेव करके मैं दोबारा एक अगर शुरू करूँ आप ज्वाइन करेंगे थोड़ी देर के लिए मुझे आपसे पंजाबी अभी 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 क्योंकि ये खत्म हो जाएगा अभी अभी अच्छा हाँ अभी अच्छा मैं ओके. इसको अच्छा ठीक करने से मैं वीडियो सेव कर सकती हूँ हाँ. तो नहीं तो वो ठीक है ठीक है तो मैं दोबारा चालू अच्छा. करती हूँ आप प्लीज ज्वाइन करें है ना ऑलराइट ओके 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 अच्छा